अल्लाह के सिवा कोई देने वाला नहीं। इज्जत चाहे मिलेगी अल्लाह के दरबार से, जिंदगी मिलेगी अल्लाह के दरबार, औलाद मिलेगी अल्लाह के दरबार से। इसलिए तो मेरा अल्लाह एक जगह गिला करता है, मुझे छोड़ के औरों के पास क्यों जाते हो? क्या मेरे खजाने कम हो गए? अम्मन खलक़स समावाति वल अर्द, किसने ज़मीन आसमान बनाए? व अंज़ल लकुम मिनस समाए मा, किसने पानी को बरसाया? फ़अंबतना बिही हदाइक़ ज़ात बहजा, कौन खूबसूरत बागात फल फूल गल्ले लाया? मा कान लकुम अन तुंबितू शजरहा, एक दरख्त पैदा करके दिखा दो, एक पत्ता पैदा करके दिखा दो, एक तिनका बना के दिखा दो, एक दाना बना के दिखा दो। इलाहुम